अस्सलामुअलैकुम। अच्छा जी, आज जो ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ है इसकी आज आई थिंक 8 मई, ठीक है, 8 मई। और ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुए हुए आई थिंक 7वां दिन है, 7वां दिन है जी, बिल्कुल 7वां है, 8वां दिन है, ठीक है। तो 2 रुपये, ठीक है, ये सारा जो है नीचे जो बेस, जो पिलर्स की जो बेस होती है ना, ठीक है, ये पूरे तैयार हुई भी है, ठीक है। और ये तमाम पिलर्स की जो बेस का जो है वो सारा इसके अंदर सल्फेट सीमेंट इस्तेमाल करते हुए सब भराई कर दी गई है, ठीक है। इसकी फिलिंग हो गई। अब इंशाल्लाह ये देख सकते हैं। और कल इंशाल्लाह ताला आपको याद होगा हमने पहले वाले प्रोजेक्ट के अंदर क्या किया था कि बेसमेंट के जो फर्श होता है, जो फ्लोरिंग होती है, उसके अंदर हमने पाइप्स डाले थे कुछ, ठीक है, ताकि वो पानी को जो है वो सक करके जो हमने एक फिर पिट बनाया था उस पिट के अंदर जो है वो डाल दे। तो इस प्रोजेक्ट के अंदर भी हम ऐसे ही कर रहे हैं कि बेसमेंट के एंड में हम एक खड्डा करेंगे, ठीक है, और वो पानी उसमें कलेक्ट होगा। कैसे होगा? वो इन पाइप्स के थ्रू जाएगा, ठीक है। और इन पाइप्स के उसमें हमने होल्स कर दिए, सॉरी ये लाइंस बना दी हैं। और मैं रिकमेंड करूँगा कि इसमें थोड़े से होल्स भी कर दें तो पानी जो है वो और अच्छे से जो है ना वो ईज़िली पाइप के अंदर ही फ़ौरन जाए, ठीक है। ठीक है जी, तो अभी तक ये स्टेटस है। आज इंशाल्लाह ये पाइप्स के कल जो है वो सारा कंप्लीट हो जाएगा। और फिर उसके बाद ये जो सरिया का जो बॉक्स है, ठीक है, ये रखा जाएगा और ये बॉक्स कंप्लीट होके इसकी फिलिंग होगी। फिलिंग के बाद पिलर्स खड़े हो जाएंगे, फिर आपका जो है वो रिटेनिंग वॉल का काम शुरू हो जाएगा, ठीक है, इंशाल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला खैर वाफ़ित मामला करे इंशाल्लाह, ठीक है। ये आपने देखा है कि ये टैंक जो है वो बना दिया है ताकि इधर हम पानी स्टोर, ये टेम्प्रेरी ये एक टैंक है, इसके अंदर जो है वो ताकि ईज़िली पानी जो है ना वो यूज़ किया जा सके। सबसे छोटा 40 रुपये, ठीक है। तो बाकी सरिया बिल्कुल 60 ग्रेड का यूज़ हो रहा है, ठीक है, ठीक है। तो इंशाल्लाह ताला और मज़ीद कोई इंशाल्लाह कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है तो इंशाल्लाह ताला हम उसकी भी फिर आपको डिटेल्स जो है वो अपलोड करते हैं, ठीक है जी। चलें, ओके, अस्सलाम वालेकुम।